गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रुटमेंट बोर्ड्स रेलवे तरफ जो भैकेंसीटा बाहरी आज आम से विषय डिस्कसन करवा भैकेंसी कौन रही तार डेट कौन रही से विषय आम डिस्कसन रहा यहाँ हूँ ओरिजिनल जो गवर्नमेंट तरफ रिलीज होती नोटिसटा ये नोटिस पीडीएफ रही आम देखा या सर्टकट्रे देखा आम लंग को जीवा सर्टकट्रे आम देखा से फ्रीज अफ अलर्ट्रे जो सर्टकट्रे दे था से देखा आरआरबी ग्रुप डी रिक्रुटमेंट 2025 एप्लाय ऑनलाइन फॉर 32,000 पोस्ट कौन रही देखो नेम ऑफ द पोस्ट आरआरबी ग्रुप डी ऑनलाइन फ्रॉम 2025 पोस्ट डेट रही 24/12 तार पोस्ट डेट रिलीज होती अपडेट रही 23/1 तार लेटेस्ट अपडेट जोटा कि 23/1 ऑनलाइन प्रोसेस स्टार्ट होती टोटल वैकेंसी के रही 32,438 रही ब्रीफ इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी हैज गिवन a notification for the recruitment of pointsman assistant track maintainer and other vacancy रही those candidates who are interested in the vacancy details complete all eligibility criteria can read the notification and apply online फास्ट आम नोटिफिकेशन पढ़ा तापर ऑनलाइन प्रोसेस करवा रेलवे रिक्रुटमेंट ग्रुप डी तार एडवर्टाइज नंबर यहाँ CEN 8/2024 ग्रुप डी वैकेंसी 2025 www.freejobalert डेटा जो आम देखो से वेबसाइट एप्लिकेशन फीज कौन रही देखो PWBD फीमेल ट्रांसजेंडर एक्स सर्विसमैन ST SC मान रही 250 टंका फॉर ऑल कैंडिडेट्स 500 टंका जो मैंने बाकी बकिया जोटा अदर्स जेनेराल से माने 500 टंका देवे और PW हैंडिकैप्ड ST SC ट्रांसजेंडर एक्स सर्विस मैंने 250 टंका देवे गवर्नमेंट को फीज प्रोवाइड करेंगे CBT एग्जाम जिते हम पैसाटा रिटर्न आसो मिनिमम एज लिमिट रही 18 वर्ष मैक्सिमम रही 36 वर्ष 18 ରୁ 36 वर्ष रही एज रिलैक्सेशन रही से आम फुल नोटिफिकेशन देखा स्टार्टिंग डेट रही 23/1/2025 रही लास्ट डेट रही 22/2 फेब्रुआरी 2 तार लास्ट डेट रही आपण फेब्रुआरी 22 मध्य एप्लाय करनी क्वालिफिकेशन कौन रही कैंडिडेट शुड प्रोसेस मैट्रिकुलेशन क्लास 10th ता सहित ITI मध्य दरकार 10th भी करेंगे ITI हेले हो फिजिकल एलिजिबिलिटी देखो पुओ मान शुड बी एबल टू लिफ्ट एंड कैरी 35 kg of weight for a distance of 100 meters in 2 minutes in one chance without putting the weight down 35 kg आपन को गोटे दिज्व सामानटे लिफ्टे ताको कैरी करिकी आपण 100 मीटर दौड़े 2 मिनट रे ओजन बोईकी 35 kg ओजन बोईकी 100 मीटर दौड़े 2 मिनट रे आउ से फीमेल मान शुड बी एबल टू लिफ्ट एंड कैरी 20 kg of weight for a distance of 100 meters in 2 minutes 20 kg जो ओजन बोईकी 100 मीटर दौड़े 2 मिनट रे पिला मानक 35 kg रही झील मानक 20 kg रही से गोटे कौन रही शुड बी एबल टू रन फॉर ए डिस्टेंस ऑफ 1000 मीटर इन 4 मिनिट 15 सेकेंड यहाँ 1000 मीटर दौड़े किसी ओजन बोहबे खाली दौड़े 1000 मीटर 4 मिनिट 15 सेकेंड रे आउ शुड बी एबल टू रन फॉर ए डिस्टेंस ऑफ 1000 मीटर 5 मिनट 5 मिनट 40 सेकेंड रही पुओ मान 4 मिनिट 15 सेकेंड रही झील मान 5 मिनिट 40 सेकेंड रही गोटे चांस मात्र दिहब ये देखो वैकेंसी डिटेल्स पॉइंट्समैन बी रही 5058 टी असिस्टेंट ट्रैक मशीन रही 749 टी असिस्टेंट ब्रिज रही 301 टी ट्रैक मेंटेनर रही 13,187 टी
असिस्टेंट पी हुए रही 247 असिस्टेंट सी एन डब्ल्यू रही 2587 असिस्टेंट टी आर डी रही 1381 असिस्टेंट एसएनजी रही 2012 असिस्टेंट लोकोसेड रही 420 असिस्टेंट लोकोसेड 950 रही डीजेल यहाँ रही इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल ट्रेड रे आउट रही असिस्टेंट ऑपरेशन से रही 744 असिस्टेंट टी एल एंड ए सी रही 1041 असिस्टेंट टी एल एंड ए सी वर्कशॉप रही 624 असिस्टेंट वर्कशॉप मैच रही 3077 एमती पोस्ट रही आम या फुल नोटिफिकेशन को जीवा यहाँ हूँ फुल नोटिफिकेशन ये आम डेट देखो जो हिसाब से कहला सीटा रही 28/12/24 स्टार्ट 22/1 ऑनलाइन स्टार्ट लास्ट डेट 22/2 फेब्रुआरी 22 तार लास्ट डेट रही एज लिमिट एज 1/1/2025 हिसाब से आपन को नियाजिबो आपण हिसाब करेंगे 1/1/25 हिसाब से नेगेटिव मार्किंग रही देखो नेगेटिव मार्किंग रही 1/3 3टा भूल गले आपन को 1 मार्क कटिज ये रही नेगेटिव मार्किंग ये रही नेगेटिव मार्किंग तापर देखिबा 22 तारीख रही फेब्रुआरी 22 से भितर आप ऑनलाइन कर पकड़े ऑनलाइन प्रोसेस तले दि जाइए कौन तार वेबसाइट सेटा मु देखेदेवी एटा विजन पे रही मेडिकल ये मेडिकल एग्जाम पे रही नेशनलिटी सिटीजन्स इंडिया नेपाल भूटान अपन हेठिबे एज लिमिट रही देखो 18 ରୁ 33 वर्ष 18 ରୁ 36 वर्ष एज रिलैक्सेशन मध्य रही ओबीसी 3 वर्ष एसटीएससी 5 वर्ष एक्स सर्विस मान रही 3 प्रकार रिजर्व एक्स सर्विसमैन 3 वर्ष ओबीसी 6 वर्ष एसटीएससी 8 वर्ष हैंडिकैप मान 10 वर्ष रही अनरिजर्व हैंडिकैप मान 10 वर्ष ओबीसी मान 13 वर्ष एसटीएससी मान 15 वर्ष ग्रुप सी ग्रुप डी रे जो स्टाफ था से भी रही 40 वर्ष 43 वर्ष 45 वर्ष तार एज लिमिट रही एज देखु 18 ରୁ 36 वर्ष होते आउ एठारे 2/1 आपण जदि अनरिजर्व आपण जदि जेनेराल ताले 2/1/1999 टू 2007 1 भितर आपण जन्म ग्रहण करथिबे एठी लगा 1/1/2007 भितर आपण जन्म ग्रहण करथिबे ए भितर जन्म ग्रहण करथिबे यदि आपण ओबीसी ताले ए भितर आपण जन्म ग्रहण करथिबे 2/1/1986 ରୁ 1/1/2007 भितर आपण जन्म ग्रहण करथिबे यदि एसटीएससी ताले आपण एठी जन्म ग्रहण करथिबे 2/1
84 ରୁ 1/1/2007 मध्य आप जन्मग्रहण करते आपण यही पोस्टा पकई पारे। एज रिलैक्सेशन रही आप हिसाब से देखने। फीज देखो मु अनरिजर्व पर रही 500 टंका आउ ST/SC ट्रांसजेंडर फीमेल मान रही 250 टंका। मोड ऑफ पेमेंट फीज इंटरनेट बैंकिंग रू आप कटेबे बैलेंसटा। रिफंड पॉलिसी रही देखो आप जिते CBT एग्जाम देवे कंप्यूटर बेस जो एग्जाम देवे देलापर आपण बैलेंसटा रिटर्न हो। आपड़ जो ऑनलाइन करेंगे से टाइम आपन को दि जाइए गोटे पासबुक दि जाइए से पासबुक रे आपन पाइपर पैसा। आपन को किसी जदि डाउट थाए ताहले आपन कमेंट रे लिखंतु मु से विषय रे गोटे जदि सेठी मु रिप्लाई दे देबी नहेले आ गोटे वीडियो मु निजे बनै देबी। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कोन रहिबो देखंतु एग्जाम ड्यूरेशन रहिबो 90 मिनिट रहिबो। क्वेश्चन रहिबो जनरल साइंस 25 मार्क, मैथमेटिक्स रहिबो 25, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रहिबो 30 मार्क, जनरल अवेयरनेस एंड करेक्ट अफेयर रहिबो 20 मार्क। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहिबो 100। 90 मिनिट आपनको टाइम दिया जिवो। 1 घंटा 30 मिनिट दिया जिवो। आपण एटा पढंतु बाकी सब किछि पढंतु नै बेकार बेकार पढी के किछि लाभ देबो। जोटा दिया हेछि सब्जेक्ट रे सेटा ही पढिले आपनको देखंतु एठी लिखा हेछि इट इज सिलेबस क्वेश्चन एंड टाइप एंड सिलेबस सेठी दिया हेछि। देखो हम एटा हला मैथमेटिक्स नंबर सिस्टम पढिबो, बाद मास पढिबो, डेसिमल पढिबो, फ्रैक्शन पढिबो, LCM LCF रेशियो एटा माने पढिबो। एटा आपण निजे पढी के आपण सेटा को प्रिपेयर करिवे। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रे कोन पढिबो देखंतु एनालॉजिस, अल्फाबेटिकल एंड नंबरिंग, सीरीज कोडिंग एटा एगुडा को ही पढिवे। एटा आपण वीडियो पॉज करके आप निजे गोटे खातार लिखि नियंतु तापर से विषय में प्रिपेयर हे। जनरल साइंस कौन रही देखो तार सिलेबस, जनरल अवेयरनेस कौन रही ये टॉपिक रे ही क्वेश्चन आसीबो। आपण ए टॉपिक को प्रिपेयर करके जानतु आपण निश्चय पास करिवे हला। मेल कैंडिडेट देखो सेटा रही शुड बी एबल टू लिफ्ट एंड कैरी 35 kg जोटा मु कही पूर्वर सेटा ही। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हम जब आप सारापर आप डॉक्यूमेंट सब क्लियर करेंगे। एप्लाय केमती करेंगे देखो ऑनलाइन प्रोसेस रे एटा एप्लाय देछि तार वेबसाइट को जाइए मुझे निजे देखेदेवी। तलर एटा रही जो मैंने पाई सारा पर अंडर डिक्लेरेशन फॉर्म मान रही देखु देखो यहाँ हूँ ऑफिशियल वेबसाइटा indianrailways.gov.in इठा को जाकि आपण एप्लाय करि परिबे। एटा है ऑफिशियल वेबसाइटा।
ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉ ଏଠି ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। କେଉଁଠି ଆପ୍ଲାଏ କରିବେ? rrbapply.gov.in କୁ ଯାଇକି ଆପଣ ନିଜେ ମଧ୍ୟ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। ଏଇଠି ରହିଛି ଆପ୍ଲାଏ ବଟନ୍ଟା, ଏଠି ଛୁଇଁଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ କ୍ରିଏଟ୍ ଆନ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ, ଅଲରେଡ଼ି ହ୍ୟାଭ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ, ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆଗରୁ ଯଦି ଆକାଉଣ୍ଟ ଅଛି ତାହେଲେ ଅଲରେଡ଼ି ହ୍ୟାଭ୍ ଆକାଉଣ୍ଟରେ ଟିକ୍ କରିବେ। ଯଦି ଆଗରୁ ଅଛି ତାହେଲେ ଏଟାକୁ କରିବେ, ଯଦି ନାହିଁ ତାହେଲେ କ୍ରିଏଟ୍ ଆନ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିକି ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ କେମିତି ଆପ୍ଲାଏ କରାଯାଏ ତାର ପ୍ରୋସେସ୍ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ଛାଡ଼ିବି। ଏହି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ସେୟାର କରନ୍ତୁ ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ଲାଷ୍ଟରେ ମୁଁ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେବି ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ଯଦି ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଯଦି ଡେଲି ଇନକମ୍ କରିପାରିବେ 500ରୁ 1000 ଟଙ୍କା। କିଛି ନାହିଁ, ଖାଲି ରେଜିଷ୍ଟର କରିବେ, ତାପରେ 10 ଜଣଙ୍କୁ ଫରୱାର୍ଡ଼ କରିବେ। ସେମାନେ ଯେତେ ଖେଳିବେ, ସେ 10 ଜଣ ଯେତେ ଖେଳିବେ, ଯେଉଁ ଗେମ୍ରେ ଖେଳନ୍ତି ସେ ତା'ର କମିଶନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ମିଳିବ। 10 ଜଣଙ୍କର କମିଶନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ 1000 ମିଳିପାରେ, 1000ରୁ 1200 1800 ଏମିତି ମିଳିପାରେ। ମାତ୍ର ଆପଣ ଖେଳିବେ 200-300 ଟଙ୍କା, ଆପଣ ନିଜକୁ ବି ଖେଳିବାକୁ ପଡ଼ିବ। 200-300 ଟଙ୍କା ଖେଳିକି 1800-1000 ଟଙ୍କା ଆପଣ କମାଇ ପାରିବେ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।